हेल्थ टॉक पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप स्वास्थ्य से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए हेल्थ टॉक को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे खराटे के इलाज और इसके कुछ घरेलू उपायों के बारे में। जैसा कि आपको पता है, वर्तमान समय में खराटे आने की समस्या एक ऐसी समस्या है जिनसे लोग ग्रसित होते हैं। इसके अलावा दूसरे लोग इससे ज़्यादा परेशान होते हैं। यानी जिस व्यक्ति को खराटे आते हैं उसको इतनी परेशानी नहीं होती जितनी कि दूसरे लोगों को होती है। जो व्यक्ति खराटे लेता है उसे इसका एहसास नहीं होता है, लेकिन नींद लेने वाले दूसरे व्यक्ति की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसे में आए दिन रोके जाने पर भी शर्मिंदगी महसूस होती है। तो खराटे आप कैसे बंद कर सकते हैं, इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, खराटे आने का कारण काफ़ी हो सकते हैं। अधिक वजन होना, गर्भावस्था की पहली तिमाही से टिश्यू में सूजन होना, एलर्जी या जुखाम के कारण नाक का बंद होना, या नाक के अंदर कोई गांठ वगैरह बन जाना, मुंह के ऊपर के टिश्यू में सूजन आ जाना, जीभ का सामान्य से अधिक बड़ा होना, बुढ़ापे या नींद की गोलियां या सोते समय शराब के अधिक सेवन से आपको मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं। उस वजह से भी कहीं ना कहीं आपको खराटे आते हैं। कुछ मामलों में स्लीप एपनिया का भी कारण बन सकता है। तो कहीं ना कहीं खराटों का आप किस प्रकार से घरेलू उपचार कर सकते हैं। देखिए, आप जैतून के तेल से इसका उपचार कर सकते हैं। खराटे आने के कारण में स्लीप एपनिया शामिल है। इसका इलाज करने के लिए आपको रेमेडी आप उपयोग में ले सकते हैं, जैसे जैतून का तेल। जैतून का तेल एक शोध में ये पाया गया है कि इसमें मेडिटेरेनियन डाइट का एक मुख्य भाग है। ये डाइट स्लीप एपनिया से आराम दिलाती है। ऐसे में आपको जैतून का तेल सीधे तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए। आप इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। आप जैतून के तेल को एक चम्मच भर शहद के साथ मिलाकर ले सकते हैं। रात को सोने से पहले आप इसे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा इसका उपाय है हल्दी। देखिए, आप खराटे के लिए कहीं ना कहीं हल्दी का उपयोग भी कर सकते हैं। खराटों को स्लीप एपनिया का मुख्य लक्षण माना जाता है। खराटे का घरेलू उपचार करने और आराम पाने के लिए आपको एंटी इन्फ्लेमेटरी खाद्य पदार्थ जैसे हल्दी का उपयोग बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप लहसुन का उपयोग भी कर सकते हैं। सर्दियों में वैसे इसका उपयोग हम ज़्यादा आसानी से कर सकते हैं। खराटे आने का इलाज लहसुन से आसानी से हो सकता है। तो आपको इसमें खराटे जब भी आ रहे हों तो लहसुन की एक कली में थोड़ा सा कहीं ना कहीं कुछ घी डाल लीजिए और उसको रोस्ट कर लीजिए। इसके बाद आप उसको चबा सकते हैं। इसके अलावा पेपरमिंट ऑयल का उपयोग भी आप कर सकते हैं अगर आपको खराटे आने की समस्या हो। एसेंशियल ऑयल को कई बीमारियों का इलाज करने में हम उपयोग में लेते हैं और खराटे बंद करने के लिए भी हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो जब आपको सोने जाना हो तब आप पेपरमिंट ऑयल की कुछ बूंदों को रुमाल पर डालकर सूंघ सकते हैं। इसके अलावा बिच्छू बूटी का उपयोग भी अगर आपको खराटे आते हैं तो कर सकते हैं। इसके लिए आपको 1 चम्मच बिच्छू बूटी को गर्म पानी में मिला लेना चाहिए। इसके बाद आप इसको 5 मिनट बाद पानी को छानकर रात को सोने से पहले इसे दवा के रूप में ले सकते हैं। इसके अलावा आप भाप का उपयोग भी कर सकते हैं। जुखाम के कारण जब अक्सर नाक ब्लॉक हो जाती है तो व्यक्ति मुंह से सांस लेने लगता है, जिससे खराटे की समस्या उत्पन्न हो जाती है। ऐसे में नींद में खराटे आने का इलाज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इससे आप नाक से भाप लेकर ब्लॉक नोज को खोल सकते हैं। माना जाता है कि ये तकनीक नाक स्लीप एपनिया और खराटे का इलाज करने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। खराटे अगर बंद करना चाहते हैं तो किसी एक बड़े बर्तन में गर्म पानी ले सकते हैं। पानी इतना गर्म होना चाहिए कि उससे बहुत ज़्यादा भाप भी निकल रही हो। ऐसे में आप उस भाप को धीरे धीरे ले सकते हैं। अब यहाँ पर अगर बात करें तो आपको खराटे में किन किन चीज़ों का परहेज करना चाहिए। देखिए, अगर आप खराटे बंद करना चाहते हैं तो शराब, जंक फूड, अधिक तला हुआ खाना और अधिक कार्बोहाइड्रेट युक्त जो खाद्य पदार्थ होते हैं, केक, पेस्ट्री, कैंडी, सोडा, शुगर वगैरह, इन सब का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। इसके अलावा आप कौन कौन से योग कर सकते हैं खराटे के लिए। आप भुजंगासन कर सकते हैं। इसके अलावा ताड़ासन का सहारा ले सकते हैं। अनुलोम विलोम
आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप डॉक्टर को कब दिखा सकते हैं? देखिए, जब वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे, खर्राटों की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे, ध्यान केंद्रित करने में समस्या हो, याददाश्त कमज़ोर होने लगे, सुबह उठने पर भी आप थके हुए महसूस हों, इसके अलावा सुबह सिर दर्द होने पर खर्राटों का इलाज आप अवश्य कराएं। दिन भर नींद जैसा महसूस होता हो तो भी आप डॉक्टरी सलाह ले सकते हैं। इसके अलावा खर्राटे बंद करने के लिए आपको कुछ और टिप्स बता देते हैं। आप शराब का सेवन ना करें, जंक फूड का सेवन ना करें। कई बार किसी खास दिक्कत होने से भी, या कोई आप जब करवट लेते हैं सोते समय, तो भी खर्राटे की समस्या कम हो जाती है, लेकिन इससे जुड़ा हुआ कोई शोध उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा खर्राटे कम करने के लिए आप संतुलित आहार का सेवन करें। खर्राटे बंद करने के लिए ठंडी चीज़ों का सेवन ना करें, अधिक स्ट्रेस ना लें और मन को शांत रखें। इसी से आप खर्राटे से बच सकते हैं, अन्यथा आपको खर्राटे आने की जो समस्या है, खर्राटे होने की, वो और ज़्यादा बढ़ सकती है।